बहुत सारी आयुर्वेदिक चीज़ें मिली हुई हैं इसके अंदर। और 2 चम्मच डालेंगे, ये 2 टेबल स्पून। तब तक उबालेंगे जब तक 1 गिलास पानी ना रह जाए। उबलते उबलते आधा रह गया, हमारा काढ़ा तैयार है। इसको हम छान लेंगे। काढ़ा हमारा तैयार है। हम इसको गुनगुना करके पी लीजिए, सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा। और जिसको ज़्यादा परेशानी है वो डॉक्टर से पूछ कर भी ले सकते हैं।